Hello everyone, good morning. And our topic is future simple. We have already done present tense, past tense in our previous classes. Now that future simple. So first of all, future simple. In this tense, we will talk about future time. We will talk about future time. That means we don't know what will be happen. We will only guess. We can only say it may be happen. Not sure. First of future simple's identification. That is ga ge gi. It's identification of Hindi sentences. If you find out in the last of ga ge gi, jayega, aayega, khayega, rukega, dhodega, khelega. तो इस टाइप के वर्ड अगर आपको किसी भी सेंटेंस के लास्ट में मिल जाते हैं तो मीन्स वो जो सेंटेंस होगा वो किसका होगा? फ्यूचर सिंपल का होगा. हेल्पिंग वर्ब कौन से यूज करते हैं इसके अंदर? विल ऑफ सेल्फ, विल ऑफ सेल्फ, शैल इट, आई ऑफ वी. शैल का यूज आई ऑफ वी के साथ और विल रेस्ट ऑफ ऑल अदर सब्जेक्ट, रेस्ट ऑफ ऑल अदर subject. No matter that is singular, that is plural, no matter. Only shall ka use hoga I of we ke saath and rest of all other subject with. Main verb first form. एडवर्ब्स का कौन से यूज करेंगे जो कि फ्यूचर टाइम को एक्सप्रेस करें. जैसे टुमारो, नेक्स्ट डे, नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट ईयर, व्हाटएवर. टुमारो एंड नेक्स्ट यानी कि जो भी फ्यूचर टाइम को एक्सप्रेस करे. एंड स्ट्रक्चर subject plus affirmative sentence structure, subject plus helping word will of self. If your subject is I or we, then use self, otherwise use will. Main verb first form plus object. Negative subject plus will or shall plus not plus object. Interrogative will or shall
of self, subject, plus main verbs, I form plus object, but question. We are discussing on future simple tense. Then first of identification of Hindi sentences, step is ga, ge, ki. If you find out, the last of Hindi sentences, ga, ge, ki means khayega, rahega, rukega, daudega, piyega, aayega, jayega, these type of words, that means the sentence is related to future simple tense. Next, helping verb. Helping verb is used in this tense, will or shall. If the subject is I or we, then you sell. If the subject is any other, yani ki rest of I or we, he, she, it, man, you, they, or any other name, no matter. It's a singular, it's a plural. Use will. Main verbs, first form. Adverbs, tomorrow, next. Next day, next month, next year, next Monday, by Monday. Yani ki jo bhi future time ko express kare. Jo bhi future time ko express kare. Unke liye kiska use karenge apan? Ye jo address hogi wo kiski hogi future? Simple ki. Yani ki jo bhi aane wale time ko express kare. Tomorrow means आने वाला कल, next means अगला, Monday मतलब next Monday आने वाला, 2022 यानी कि आने वाला ही है, तो जो भी आपका आने वाले time को express करे, वो जो होगा वो किसका होगा future tense से मिलेगा। Structure में affirmative sentence structure, subject plus will of self plus main verb first form plus object. Negative subject plus will of self plus not plus object. इंटरोगेटिव विल ऑफ द यानी कि हेल्पिंग वर्ब को लेके आ जाएंगे अपन फर्स्ट प्लेस पे प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट प्लस इंटरोगेटिव सेंटेंस है अपना तो क्वेश्चन मार्क आ जाएगा डब्ल्यूएच डब्ल्यूएच प्लस विल और शैल प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क ओके नाउ दैट ट्रांसलेशन Ramesh Agni match mein hissa lega Ramesh agle match mein hissa lega तो सेंटेंस था अपना रमेश अगले मैच में हिस्सा लेगा देन फर्स्ट ऑफ सब्जेक्ट रमेश अब सब्जेक्ट इज रमेश दैट मींस इट इज नॉट आई ओ वी देन वी विल यूज विल रमेश विल सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मैन वर्ब हिस्सा लेना पार्टिसिपेट रमेश विल पार्टिसिपेट इन द नेक्स्ट मैच इन द नेक्स्ट मैच रमेश विल पार्टिसिपेट इन द नेक्स्ट मैच नेगेटिव
Ramesh will not participate in the next इंटरोगेटिव, क्या रमेश नेक्स्ट मैच में हिस्सा लेगा? विल रमेश पार्टिसिपेट इन द नेक्स्ट मैच? Where Ramesh participate in the next match? Ramesh अगले मैच में कहाँ हिस्सा लेगा? इसी के साथ अपना फ्यूचर सिंपल कंप्लीट। नेक्स्ट वन इज Continues. Future continues. So future continues के अगर हम actions की बात करेंगे जो कि हो रही होगी, we are not sure about it. हो रही होगी तो idea हो जाएगी इसकी, रहा होगा रही होगी एंड रहे होगी, रहा होगा रही होगी रहे वह खेल रहा होगा, वह पढ़ रहा होगा, वे अभी खाना खा रहे होंगे, अभी वे सो रहे होंगे। तो इस टाइप के जो सेंटेंस होते हैं उनकी बात किसकी करते हैं? फ्यूचर कंटिन्यूज में। अब हम श्योर नहीं है इस बात को लेकर कि वो ऐसा ही कर रहे होंगे, लेकिन हम सिर्फ उस चीज को गेस कर सकते हैं कि ऐसा हो रहा होगा। हेल्पिंग वर्क विल बी और सेंड, विल बी और सेंड यूज अकॉर्डिंग टू सेम कंडीशन। इफ योर सब्जेक्ट इज आई और बी मीन्स इफ योर सब्जेक्ट इज फर्स्ट पर्सन, आई और बी और आई एंड वी आर फर्स्ट पर्सन, देन यूज शैल बी एंड रेस्ट ऑफ अदर सब्जेक्ट यूज विल बी। मैन वर्ब, मैन वर्ब फॉर फॉर मीन्स आई एंड जी फॉर, मैन वर्ब फॉर फॉर मीन्स ing for। एडवर्ब्स तो इसके अंदर भी एडवर्ब्स उन्हीं का यूज होता है जनरली जिनको अपन फ्यूचर टेंस को एक्सप्रेस करते हैं। If present या
नाउ अब इनके अंदर जो एडवर्ब यूज होगी वो इस तरीके से करेंगे कि अगले संडे इस समय वो एग्जाम दे रहा होगा, इस समय या कल इस समय वो सो रहा होगा, कल इस समय तो वो ऑफिस में होगा या ऑफिस में काम कर रहा होगा। तो इस तरीके से जो वर्ड होते हैं वो अपन फ्यूचर कंटिन्यूअस में यूज करते हैं। जनरली इनकी जो एडवर्ब्स होती हैं वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग यूज होगी। इसके अंदर जो एडवर्ब्स यूज होती है वो फ्यूचर सिंपल प्लस प्रेजेंट कंटिन्यूअस दोनों को मिला के इसके अंदर जो एडवर्ब्स होगी वो यूज होगी। तो हम अपन डायरेक्टली ही ले लेते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस प्लस फ्यूचर सिंपल। इसकी जो एडवर्ब्स होती है वो लिखा इसमें यूज होता है। स्ट्रक्चर सब्जेक्ट प्लस विल और शेयर प्लस बी प्लस एडवर्ब्स थॉट फॉर प्लस ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट प्लस विल और शेयर प्लस बी प्लस एडवर्ब थॉट फॉर प्लस ऑब्जेक्ट। नेगेटिव में नोटा लगेगा विल और शेयर बी के बीच में। सब्जेक्ट प्लस विल और शेयर प्लस नॉट प्लस बी प्लस नेटवर्क फॉर कॉम प्लस ऑब्जेक्ट। इन इंटरोगेटिव विल और शेयर को लिखे आ जाएंगे फर्स्ट प्लेस पे अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। इफ यू आर एक्टिव वर्ब इज विल देन यूज इट यूज विल एट द फर्स्ट प्लेस। इफ यू आर एक्टिव वर्ब इज शेयर देन यूज शेयर शेयर इन फर्स्ट प्लेस। विल और शेयर प्लस सब्जेक्ट प्लस नेटवर्क फॉर कॉम सॉरी विल और शेयर प्लस सब्जेक्ट प्लस बी प्लस नेटवर्क फॉर कॉम प्लस ऑब्जेक्ट। फॉर डब्ल्यूएच सेंटेंसेस में WH प्लस हेल्पिंग वर्ब विल और शेयर प्लस सब्जेक्ट प्लस बी वर्ब फॉर कॉम प्लस ऑब्जेक्ट। अब हम देखते हैं ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन अगले सोमवार को वह अगले सोमवार को वह ऑफिस में काम करना होगा ऑफिस में काम कर रहा होगा ऑफिस में काम करना। तो इस टाइप के या कंटिन्यूस के अंदर फ्यूचर कंटिन्यूस के अंदर हम उन बातों की बात करते हैं जनरली जो फिक्स्ड होती है उसके डेली रूटीन के अकॉर्डिंग उसके शेड्यूल के अकॉर्डिंग बात करते हैं कि जनरली वो हर मंडे को ऑफिस में होता है तो हो सकता है अगले मंडे को भी वो क्या होगा ऑफिस में होगा। अगले सोमवार यानी कि नेक्स्ट मंडे यहां पर ऊपर लिखते हैं सीधा ही विल बी working, he will be working in the office, in the office by next Monday.
कनेक्ट मंडे, अगले सोमवार को वो ऑफिस में काम करना होगा। यदि हम इसी को देखें नेगेटिव सेंस में तो कहां लग जाएगा नॉट, विल नॉट बी के बीच में, ही विल नॉट बी वर्किंग इन द ऑफिस बाय नेक्स्ट मंडे। इंटरोगेटिव, विल ही बी वर्किंग इन द ऑफिस बाय नेक्स्ट मंडे और क्वेश्चन मार्क। इंटरोगेटिव में क्या हो जाएगा, विल ही बी वर्किंग इन द ऑफिस बाय नेक्स्ट मंडे और इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो क्या लग जाएगा, क्वेश्चन मार्क। यदि अपना सेंटेंस WH हो जाता है तो WH में हम लेते हैं अगले सोमवार को वह ऑफिस में क्यों काम कर रहा होगा, तो क्या आ जाएगा, Why? Why will he working? Why will he be working in the office by next Monday? Next, our topic is future perfect. चुका होगा चुकी होगी चुके होंगे चुका होगा चुकी होगी चुके होंगे हेल्पिंग वर्ब प्लस विल और शैल प्लस हैव प्लस मेंबर्स थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट प्लस विल और शैल प्लस हैव प्लस मेंबर्स थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसी को लेकर नेगेटिव सेंस में तो सब्जेक्ट प्लस विल और शैल प्लस नॉट प्लस हैव प्लस मेनू थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इंटरोगेटिव में ले तो हेल्पिंग वर्ब क्या आ जाएगी, आगे विल और शैल प्लस सब्जेक्ट प्लस हैव प्लस मेनू थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन। और WH ले तो WH प्लस विल और शैल प्लस सब्जेक्ट प्लस हैव प्लस मेनू थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखते हैं अपन ट्रांसलेशन 2024 तक वह स्नातक ग्रेजुएशन पूरी कर चुका होगा या कर चुकी होगी। इन द लास्ट ऑफ चुकी होगी वी आर टॉकिंग अबाउट फ्यूचर टाइम, दैट मीन्स दिस सेंटेंस इज रिलेटेड टू फ्यूचर परफेक्ट। हाउ विल यू ट्रांसलेट इट, सब्जेक्ट शी विल हैव, शी विल हैव पूरी करना कंप्लीटेड
will have completed graduation by 2024. 2017 तक वो वह ग्रेजुएशन या क्लास तक पूरी कर चुकी होगी. She will have completed graduation by 2024. She will not have completed graduation by 2024. इसी को अगर अपन इंटरप्रेटिंग में लेंगे तो क्या आ जाएगा, विल जो है वो आ गया. Will she have completed graduation by 2024 plus question mark? और यदि इसको अपन WH ले तो how will she have completed graduation by 2024 plus question mark? वह 2024 तक या 2024 तक वह कैसे स्नातक पूरी कर चुकी या क्यों कर चुकी थी, हाउ क्या व्हाट वेयर कहां कर चुकी होगी. तो इस तरीके से अपन देखते हैं फ्यूचर परफेक्ट. Will she have completed graduation by 2024? और इसी को WH में करना है तो इसके आगे ओनली WH word add करना है. कोई भी how, why, what, where और हो जाएगा WH sentence. Next है अपना perfect continuous. Will have been will have been or shall have been members what form can be I अगर अपन क्या यूज करते थे सिंस ऑफ फॉर
फॉर, लेकिन इस टेंस के अंदर सिंस जो है वो फ्रॉम से रिप्लेस हो जाएगा। सिंस को क्या किया हमने यहाँ पे, फ्रॉम से रिप्लेस किया। जिस कंडीशन में अपन सिंस का यूज कर रहे थे उसकी जगह कहा क्या इसका यूज करेंगे, फ्रॉम का, यानी कि फ्रॉम का यूज इसके लिए होगा फिक्स टाइम के लिए और फॉर का यूज पीरियोडिक टाइम के लिए। स्ट्रक्चर का क्या देखेंगे इसके अंदर, बाय प्लस टाइम, बाय प्लस टाइम प्लस सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मेंबर प्लस ऑब्जेक्ट, तो ये हो जाएगा। और दूसरा ऑटोमेटिक सेंटेंस को एक और तरीके से बना सकते हैं, वह है जो अब तक अपन जिस पैटर्न को यूज कर रहे थे, सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फ्रॉम या फॉर प्लस टाइम। इस टाइप के जो सेंटेंस है उसको टू टाइप से बना सकते हैं, फर्स्ट बाय प्लस टाइम प्लस सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, यानी कि इसके अंदर आपके लिए फ्रॉम और फॉर वाली कोई प्रॉब्लम उसका यूज नहीं होगा। और सेकंड में सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फ्रॉम और फॉर प्लस टाइम, यानी कि अब तक जो बाकी वाले जो पैटर्न कर रहे थे उसी के अकॉर्डिंग सेम। जैसे मैं 2025 तक ईवीएम में पढ़ रहा हूंगा, मैं 2025 तक ईवीएम में पढ़ रहा हूंगा। तो इसको अपन फर्स्ट स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग बनाएंगे, तो बाय 2025 आई शैल हैव बीन स्टडी इन एवीएम, बाय 2025 आई शैल हैव बीन स्टडी इन एवीएम। ना तो सिंस का यूज हुआ, ना फ्रॉम का हुआ, ना फॉर का हुआ। दूसरे स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग बनाते हैं, तो आई शैल हैव बीन स्टडी इन एवीएम फ्रॉम 2025। दोनों ही स्ट्रक्चर फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यू है, वो भी ऑटोमेटिक सेंटेंसेस के लिए। अब यदि नेगेटिव का करेंगे तो क्या करना है आपको, शैल और हैव के बीच में लग जाएगा नॉट, शैल नॉट हैव इट। इंटरोगेटिव में शैल को क्या करेंगे अपन, फर्स्ट प्लेस ले आएंगे, और डब्ल्यूएच में उसी के आगे क्या ऐड कर देंगे, WH word। जैसे कि आई शैल नॉट हैव बीन स्टडी इन एवीएम फ्रॉम 2025, या इसको नेगेटिव करें तो बाय 2025 आई शैल नॉट हैव बीन स्टडी इन एवीएम। इंटरोगेटिव करें इसको तो शैल बाय 2025 शैल आई हैव बीन स्टडी इन एवीएम और शैल
I have been studying in AVM by 2025. I shall have been studying in AVM from 2025. Shall I have been studying in AVM from 2025? What question? In WH? What shall I have been studying in AVM from 2025? मैं 2025 तक AVM में क्या करना? के साथ अपना जो टेंस का जो टॉपिक था वो कंप्लीट. वी हैव ऑलरेडी डन प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यू, प्रेजेंट परफेक्ट एंड प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यू. नेक्स्ट वी हैव ऑलरेडी डन पास्ट सिंपल, कंटिन्यू, परफेक्ट एंड परफेक्ट कंटिन्यू. एंड इन टू दिस क्लास वी हैव डन फ्यूचर सिंपल, फ्यूचर कंटिन्यू, फ्यूचर परफेक्ट एंड फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यू.